जांजगीर चांपा में भारी बारिश से जनजीवन प्रभावित है। जिले में भारी बारिश में फंसे लोगों की सहायता के लिए बाढ़ राहत कंट्रोल रूम बनाया गया था, लेकिन इसका फोन नंबर पिछले 24 घंटे से बंद है। फोन नंबर बंद होने से लोगों को संपर्क करने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसके बाद भी जिला प्रशासन ने नया नंबर जारी नहीं किया है। बता दें, भारी बारिश के मद्देनजर जांजगीर चांपा में जिला स्तरीय बाढ़ नियंत्रण कक्ष की स्थापना की गई थी। इसके लिए कलेक्ट्रेट कार्यालय के कमरा नंबर 11 में नियंत्रण कक्ष बनाया गया था, लेकिन इसका फायदा लोगों को नहीं मिल रहा है। तो कुछ सुधार हो जाता है क्या? तो अभी तक नहीं पता चल रहा है।